खोलते हैं इसको, देखते हैं क्या है। ये मेरा कटर, तो चलो इसको खोलते हैं। Wow, zombie strike gun. Wow. So nice. Campfire action. Wow. This is so neat. Wow. ये है zombie strike gun और ये देखो कितना मस्त होता है और इसके साथ एक मैगजीन है, 6 डार्ट मैगजीन। चलो पहले डार्ट को निकालते हैं। तो ये है zombie strike की 6 डार्ट्स। चलो इसको मैगजीन में लेते हैं। ये हो गई है 6 डार्ट्स, आप देख सकते हो, यहाँ पे भी दिख रहा है। चलो अब इसके अंदर डालते हैं और चलो फायर करते हैं। ये है zombie strike gun। अब चलो दूसरी खोलते हैं। चलो इसको भी खोलते हैं। ये है मैसीनेट और इससे हम ऐसी ऐसी चीजें बना सकते हैं। चलो इसको बाद में खोलेंगे। अब है नेक्स्ट गिफ्ट की बारी। मैं गिफ्ट लेता हूँ ये वाली। चलो देखते हैं क्या है। ये क्या है? वाह, ये तो गन है, ये ऐसे फोल्ड हो जाती है। वाह, तो चलो इसको भी खोलते हैं। देखो और ये ब्लेजर स्टॉर्म कंपनी की है। तो चलो इसको भी खोलते हैं। इसे इजीली खोल सकते हैं। वाओ, इसकी डार्ट्स ये ये डार्ट्स। चलो इसके अंदर डालते हैं, फिर इसको शूट करते हैं। यहाँ से यहाँ पे 4 डार्ट्स आएंगे। चलो इसके अंदर पहले 4 डार्ट्स। इसको ऐसे करना है, फिर इसका शूट करना है। वो
वाह, ये तो बहुत ही अच्छी है। इसको बंद कर देते हैं। हाँ, ये बहुत कूल है। तो साइड में अब खोलते हैं दूसरी गिफ्ट, देखते हैं उसके अंदर क्या है। चलो, मैं दूसरी गिफ्ट ये वाली ले रहा हूँ। चलो इसको खोलते हैं। वाह, ये तो फोर्टनाइट गन है। ये नॉट फोर्टनाइट गन है, देखो। चलो इसको भी खोलते हैं। खुल चुका है इसका बॉक्स। इसको निकालते हैं। वाओ, कितनी अच्छी है। इसके मैनुअल्स भी है। यहाँ से इसको काटना पड़ेगा। निकल गई। ओ, ये तो इसका बैरो है। निकल चुकी है। वाह, मस्त है, देखो। वो यहाँ से खुलती है। चलो इसके अंदर पहले डार्ट्स डालते हैं। डार्ट्स ब्लू कलर की है। तो मुझे डार्ट्स यहाँ से डालनी है। ऐसे, तो हाँ, ऐसे डालनी है। चलो शूट करते हैं। वाह, इसके अंदर एक स्कोप भी है जिससे हम देख सकते हैं। वो, ये बहुत पावरफुल है। फिर से डालनी पड़ेगी। मैंने फिर से 3 डाल चुकी है। ये क्या है? इसको भी खोलते हैं, फिर देखते हैं क्या है। वाह, ये तो डार्ट्स है। चलो इन सारी डार्ट्स को निकालते हैं। वाह, बहुत सारी है। वाह, कितनी सारी डार्ट्स है। वो, इसके ऊपर पैटर्न्स भी है। वाह, लगता है ये तो 200 डार्ट्स है। वाह, इसको भी रखते हैं साइड में। अब नेक्स्ट गिफ्ट मैं लूंगा ये वाली। वाह, ये तो है Pringles, marshmallow। वाह,
जॉय लिटिल कैंडी, वाओ, ये सब मेरे फेवरेट है। नेक्स्ट गिफ्ट की बारी, मैं लूंगा ये वाली 75 मैजिक। देखते हैं इसके अंदर क्या है। वाओ, ये तो मैजिक है। वाओ, इसको भी बाद में देखेंगे। चलो अब नेक्स्ट गिफ्ट में जाते हैं। लास्ट गिफ्ट, हाँ ठीक है। चलो इसको भी खोलते हैं। वाह, ये तो मैगजीन है। ये है नर्फ, मेरी ये ज़ॉम्बी स्ट्राइक के लिए मैगजीन। और इसके अंदर मैं ये सारे डॉट्स डाल के इसके साथ खेलूंगा। तो चलो इसको पहले ओपन करते हैं। और इसके अंदर 18 डॉट्स आ जाती है। ये पूरी ट्रांसपेरेंट है, ये बहुत ही अच्छी है। वाह, इसके अंदर एक बार डॉट्स डाल के देखते हैं। चलो इसके अंदर डॉट्स डालते हैं। चलो अभी तो मैंने डॉट्स डाल दिए। अब ट्राई करते हैं इसके अंदर जाती है या नहीं। इसके अंदर डालते हैं। अब वाओ, ये तो बहुत ही मस्त शूट होती है इसके अंदर की। कितनी अच्छी लग रही है ट्रांसपेरेंट मैगजीन। वाओ, और आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। बाय।